आसमा जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस आसमा जी, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी ने चाहने वाला आपको तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा है। कृपया जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए।